ओ वाओ, ये देखिए गाइज कितना खिलौना है। वाओ गाइज ये देखिए, अरे वाओ ये देखिए टैंकर कितना अच्छा है, हरा हरा है। और ये देखिए अपना लाल है डम्फर। वाओ ये तो उड़ता भी है गाइज। ये देखिए वाओ, ये तो मजा आएगा आज चलाने में। चलिए, और ये देखिए गाइज बांस है कितना सुंदर, ये बांस लीजिएगा। ओ यहाँ पर ये देखिए गाइज हाथी है, हाथी भी यहाँ पर है, जानवर भी है। ये देखिए गाइज ये क्या है जानवर, आप लोग बताइएगा ये क्या है। ये देखिए ऊंट है, देख सकते हैं कितना अच्छा ऊंट है। आप लोग बताइए इसमें से किससे खेलिएगा, ये डम्फर से खेलिएगा या ये बांस से खेलिएगा, बताइए गाइस, या ये ट्रैक्टर को लीजिएगा। बोलिए आप लोग जल्दी जल्दी बताइए गाइस। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए चलिए, ओह ये देखिए रेड कलर का कार थार। चलिए ये आज हम लोग थार से खेलते हैं। वाह, ये जेसीबी को हटाइए साइड में और जेसीबी को हम लोग चलाएं। चलिए गाइस, चलिए गाइस, चलिए चलते हैं। चलिए थोड़ा और स्पीड कीजिए, थार का मजा लीजिए, चलाइए। चलिए गाइस, चलिए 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 बढ़ाइए। और अब हम लोग यहाँ पर थार को खड़ा करेंगे और लेकर हम लोग अब चलेंगे यहाँ से। आप लोग बताइए जल्दी जल्दी कौन सा लेकर चलते हैं, बोलिए। हाँ गाइज चलिए, अब हम लोग ऑटो लेकर चलते हैं और ऑटो से खेलेंगे। चलिए बढ़ाइए। वाह ये देखिए कितना मजा आ रहा है ना। चलिए गाइज, चलिए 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 गाइज, वाह चलिए चलते हैं। ये देखिए मजा आ रहा है ना गाइज। वाह चलिए गाइज हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए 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 गाइज, अपना ऑटो उलट गया, पलटी मार दिया। चलिए इसको फिर से खड़ा करते हैं। चलिए चलिए गाइस, चलिए खड़ा हो गया ना। चलिए इधर नहीं जाने का, फिर पलटी मार देगा। चलिए उधर आओ। ओह नो नो नो, इधर रास्ता बहुत खराब है गाइस। चलिए खड़ा कीजिए, चलिए घुमाइए फिर से इधर। अब हम लोग चलते हैं। चलिए गाइस, चलिए यहाँ पर चलिए, अच्छा से चलिएगा, रास्ता बहुत खराब है। देखिए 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 देखिए, वाह मजा आ रहा है ना। चलिए चलिए गाइस, चलिए। हाँ ये देखते हैं, वाह वाह। चलिए हाँ तो और यहाँ पर बस हम लोग चलाएंगे और बस से घूमेंगे। चलिए गाइस अब हम लोग बस को चलाएंगे और बस को लेकर चलते हैं। चलिए देखिएगा, गाड़ी पलटी मत मार दे अपना। नहीं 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 नहीं। चलिए चलिए गाड़ी, चलिए थोड़ा स्पीड बढ़ाइए। चलिए चलिए गाड़ी, वाह वाह वाह। जल्दी जल्दी गाड़ी, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए हाँ हम लोग थार के पास खड़ा कर देते हैं अपना बस। और हाँ गाइस, चलिए गाइस देखते हैं।